ये देखिए भाइयों, कंडेंसर चौक होके ये बॉडी का अंदर से पानी निकल रहा है फ्रिज का। ये देखिए भाई, ये पैनासोनिक का फ्रिज है, बहुत स्टाइलिश फ्रिज है पैनासोनिक का। ये देखिए, लेकिन इसके बॉडी के अंदर से कंडेंसर लीक हो गया, कंप्रेसर से पानी निकल रहा है। और ये देखिए फ्रिज का बॉडी के अंदर से पानी निकल रहा है। सोच लीजिए आप किस तरह का ये लीकेज है, क्या फ्रिज होना है पता नहीं। ये देखिए, जैसा सक्शन प्लेस किया, पूरा पानी निकल रहा है भाइयों।